डिब्बे में कुछ लोग उस चीज के प्रभाव में आ गए हैं। मम्मी ने चिंता से उन लोगों को देखा जो बाहर निकल रहे थे। अगर सब चले गए तो हम तीनों इसका आसान निशाना बन जाएंगे। मम्मी बोली, चलो हम भी बाहर चलते हैं। अब सोचने का समय नहीं था। पापा थोड़ी देर चुप रहे और बोले, ठीक है। अरे, सूटकेस से कपड़े निकालो, हमें बदलने होंगे ताकि हमारी गंध छुप जाए। हम इस डिब्बे में बहुत देर तक रहे। लोगों ने हमारी गंध महसूस की होगी। अब गंध बदलने से शायद वो प्राणी हमें पहचान ना सके। अगर आप अगला पार्ट देखना चाहते हैं तो कमेंट करें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।